बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सेवेंथ सेमेस्टर बीएस विजन साइंसेस। टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट रिसर्च मेथोडोलॉजी आउटलाइन ऑफ साइनोप्सिस पार्ट 3 एंड दिस इज़ आवर फोर्थ लेक्चर। बिफोर वी स्टार्ट आवर लेक्चर, लेट्स रिवाइज आवर प्रीवियस लेक्चर्स। व्हाट वी हैव कवर्ड सो फार, वी कवर्ड द फॉलोइंग कंपोनेंट्स ऑफ synopsis, that is title and topic, how to select your title or your topic for research study, then how to draw your aim out of that research topic, and then break down your aim into objectives. Last time we had introduction or background, introduction or background of the disease, of the location, of the institution, of the methodology, of the area. Then we had some operational definition of the disease or condition that is under study, and then we discussed literature review in very detail. We discussed how to include relevant references in your literature review, how to draw a reference list, Vancouver style of referencing, and then citation, how to write these references in your text. And today we are going to do materials and methods. Materials and methods is also known as processes and procedures. हमने आज क्या क्या चीज़ कवर करना है? हमने आज करना है स्टडी डिज़ाइंस, फॉर विच वी विल बी डूइंग एपिडेमियोलॉजी इन अ लिटल बिट। यू हैव डन सम बेसिक एपिडेमियोलॉजी इन योर फिफ्थ सेमेस्टर, बट आई एम श्योर यू फॉरगॉट एवरीथिंग। Then study setting and location, that is up to you and up to your study topic, where you want to do your study, whether in a hospital or in community or in an institution. And the duration of study and field work, obviously you have to do it in your eighth semester, so the duration of study will be 6 months. And you can decide yourself how long you want to do your field work, for example 2 months or 1 month or whatever. So basically we are doing study designs today, and study designs ke liye hame thoda sa basic epidemiology jo hai usko padhna padega. So what is epidemiology? Epidemiology urdu mein epidemic se nikla hai, urdu mein jiska matlab hai waba. और वबा क्या होती है? जो किसी एक पर्टिकुलर जगह पर फैल जाती है। सो एपिडेमियोलॉजी क्या हुआ? एपिडेमियन बेसिकली डिजीजेस दैट विजिटेड पीपल, और एपिडेमियोलॉजी स्टडी ऑफ डिजीज। सो एपिडेमियोलॉजी स्टडी ऑफ डिजीज, और अगर हम उसको बाय डेफिनेशन देखें, इट्स द क्वांटिटेटिव मेजर ऑफ डिटर्मिनेंट्स, डिस्ट्रीब्यूशन एंड कंट्रोल ऑफ डिजीज इन पॉपुलेशंस। Now let's see it in detail. Quantitative measure. Quantitative measure का क्या मतलब हुआ? यानी हमने उसमें से numbers देखने हैं. Quantitative measure of determinants. हमने numbers देखने हैं disease को क्या चीज़ cause कर रही है. Determinants, cause. कितने causative agents हैं, right? Then distribution, again it's quantitative measure, कितने लोग इफेक्ट हो रहे हैं या कितनी फ्रीक्वेंसी है इस डिजीज़ की, कितनी फ्रीक्वेंटली ये डिजीज़ फैल रही है। एंड थर्ड क्वान्टिटेटिव मेजर ऑफ कंट्रोल, जब आपको डिटर्मिनेंट और डिस्ट्रीब्यूशन पता चल जाएगा तो फिर आप इजीली उस डिजीज़ के लिए कंट्रोल के लिए प्लानिंग कर सकेंगे। So by definition, epidemiology is the quantitative measure of determinants, distribution and control of disease. It's the scientific study of disease, its causes, that is causative agent, pattern, frequency of disease, how frequently it is occurring, and effects of health and disease condition in a defined population, who is most effective. It also identifies risk factors and targets for preventive health care. ठीक हो गया? Clear? This is a little bit of introduction of epidemiology. अब epidemiology कहाँ कहाँ use हो रही है? ठीक है? Current situation में अगर देखें
जो COVID-19 की कंडीशन है, तो उसमें इस वक्त एपिडेमियोलॉजी का यूज़ सबसे ज़्यादा है। इस वक्त जो आपकी मिनिस्ट्री में कंट्रोल एंड कमांड सेंटर में एपिडेमियोलॉजिस्ट सबसे ज़्यादा बैठे हुए हैं, जो डेली बेसिस पे सिचुएशन को लुक आफ्टर कर रहे हैं। सो एपिडेमियोलॉजी से बेसिकली हमें प्लानिंग में हेल्प मिलती है। प्लानिंग फॉर व्हाट? फॉर प्रोविजन ऑफ हेल्थ केयर और आई केयर सर्विसेज जनरली अगर हम देखें। सो प्लानिंग में कैसे हेल्प मिलती है? जब हमें डिटर्मिनेंट्स पता होंगे, डिस्ट्रीब्यूशन पता होगी डिजीज़ की, और साथ ही हमें कंट्रोल मेजर्स पता होंगे, तो हम उसके लिए प्लानिंग ईजीली कर सकेंगे। आइडेंटिफाइंग हाई रिस्क ग्रुप्स इन पॉपुलेशन, उन पॉपुलेशन में अगर हम पूरे कंट्री की सिचुएशन लें, तो हमें हाई रिस्क ग्रुप्स पॉकेट्स जिधर पॉपुलेशन के हैं उनको आइडेंटिफाई करने में आसानी होती है। एपिडेमियोलॉजी का तीसरा यूज़ आइडेंटिफाइंग फैक्टर्स विच इफ कुड बी रिमूव्ड वुड प्रिवेंट और मॉडिफाई द कोर्स ऑफ डिजीज़। यानी आप कुछ ऐसे मेजर्स अगर लें जो उस डिज़ीज़ के फैलने को रोक सकें, तो उसकी वजह से डिज़ीज़ का फ्रीक्वेंसी जो है वो कम हो जाती है। और ये फैक्टर्स आइडेंटिफाई करना भी एपिडेमियोलॉजी का एक यूज़ है। अ वेरी गुड एग्जांपल इज़ दिस सोशल डिस्टेंसिंग। हमने आइडेंटिफाई किया कि सोशल डिस्टेंसिंग या फिज़िकल डिस्टेंसिंग जो है वो कोरोना की फैलने को रोक सकती है। सो उसको अप्लाई किया गया एंड दैट एक्चुअली प्रिवेंटेड और मॉडिफाई द कोर्स ऑफ डिजीज़। यानी उसका फैलाव जो है वो थोड़ा सा कम हो गया है। एंड नोइंग विच इज़ द मोस्ट इफेक्टिव वे ऑफ डिलीवरिंग अ क्यूरेटिव और प्रिवेंटिव मेजर, ठीक है, कौन सा तरीका कार होगा जिससे क्यूरेटिव या प्रिवेंटिव मेजर्स को अप्लाई किया जा सके। नाउ हमने एपिडेमियोलॉजी की डेफिनेशन में तीन चीज़ों की बात की, डिटर्मिनेंट्स जो कि कॉज है डिजीज़ का, उसके बाद डिस्ट्रीब्यूशन यानी या पैटर्न कितना फ्रीक्वेंटली डिजीज़ जो है वो फैल रही है, और इस डिस्ट्रीब्यूशन या फ्रीक्वेंसी को मेजर करने के लिए सिंस वी सेड एपिडेमियोलॉजी इज़ द क्वांटिटेटिव मेजर, तो इस स्प्रेड या फ्रीक्वेंसी को मेजर करने के लिए हमारे पास दो मेन बेसिक मेजर्स हैं, और वो क्या हैं? प्रेवलेंस और इंसिडेंस। प्रेवलेंस हमें बताता है हाउ मैनी डिजीज्ड नाउ, इस वक्त कितने डिजीज्ड लोग हैं, और इंसिडेंस हमें बताता है हाउ मैनी न्यू केसेस, यानी पर 24 आवर्स कितने न्यू केसेस ऐड हो रहे हैं, पर वीक कितने ऐड हो रहे हैं, पर मंथ, पर ईयर, पर 5 ईयर्स, तो उसको हम कहते हैं इंसिडेंस। चले हम इसको थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं। प्रेवलेंस इज़ डिफाइंड एज द प्रोपोर्शन ऑफ पीपल हु हैव द डिजीज एट अ स्पेसिफाइड पॉइंट इन टाइम, यानी एक पर्टिकुलर टाइम पे हम जब कहते हैं कि इतने लोगों को डिजीज़ है, तो वो हमारे लिए प्रेवलेंस बन जाती है, ठीक है। Prevalence is always presented as percentage, that is per 100. कुछ rare diseases के लिए उसको per 1000 भी represent किया जाता है, but mostly it is represented as percentage, that is per 100. अब prevalence का formula क्या है? Prevalence मालूम करने का formula है A divided by A plus B मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, ताकि हम उसको परसेंटेज निकाल सकें। नाउ व्हाट इज़ ए? ए नंबर ऑफ पीपल विद डिजीज एट अ स्पेसिफाइड पॉइंट इन टाइम, जो कि हमारा होगा न्यूमरेटर, ठीक है। हमने एक पर्टिकुलर पॉपुलेशन की डिटेल्स लेनी है। बी नंबर ऑफ पीपल विद नो डिजीज एट अ स्पेसिफाइड पॉइंट इन टाइम इन अ पर्टिकुलर पॉपुलेशन, और A प्लस B क्या हो जाएगा? दोनों डिजीज्ड एंड नॉन डिजीज्ड या टोटल नंबर ऑफ पीपल दैट आर एग्जामिन्ड, क्लियर। सो ये आपका डिनोमिनेटर हो जाएगा, और इसको फिर हम मल्टीप्लाई कर देंगे
100 के साथ टू गेट आवर परसेंटेज. सो न्यूमरेटर क्या हुआ, नंबर ऑफ पीपल डिजीज्ड, और डिनोमिनेटर यानी नीचे वाला जो पार्ट होगा वो क्या होगा, टोटल नंबर एग्जामिंड या डिजीज्ड प्लस नॉन डिजीज्ड. अब हम इसकी एग्जाम्पल देखते हैं, देन आपको अच्छा समझ आ जाएगा कि हम क्या बात कर रहे हैं. एग्जाम्पल नंबर वन, ओके, ये एक विलेज की सिचुएशन है. लेट्स सी, हमने एक विलेज में लोगों को एग्जामिन किया और हमें 53 लोग मिले जो ब्लाइंड थे, ठीक हो गया. उसके बाद जो लोग ब्लाइंड नहीं थे उनकी तादाद कितनी थी, 4731. सो टोटल हमने एग्जामिन कितने किए, 53 प्लस 4731, और ये हमारे पास टोटल फिगर आ गया 4784, यानी 4784 लोगों को हमने एग्जामिन किया जिसमें से 53 लोगों को ब्लाइंड थे और 4731 लोग जो थे वो ब्लाइंड नहीं थे. सो प्रेवलेंस ऑफ ब्लाइंडनेस क्या होगी, ए डिवाइडेड बाई ए प्लस बी मल्टीप्लाई बाई 100, दैट इज़ 53 डिवाइडेड बाई 4784 मल्टीप्लाई बाई 100, और इसका जवाब आएगा 1.10%. यानी प्रेवलेंस ऑफ ब्लाइंडनेस इन दिस पर्टिकुलर विलेज इज 1.10%, ठीक हो गया. दूसरी एग्जाम्पल देखते हैं, एग्जाम्पल नंबर टू, नंबर ऑफ चिल्ड्रन सफरिंग फ्रॉम ARI इन अ कम्युनिटी 75. यानी एक कम्युनिटी जिसमें हमने जाके एग्जामिन किया बच्चों को, तो वहाँ हमें ARI या एक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन के केसेस मिले 75. नंबर ऑफ चिल्ड्रन एट रिस्क ऑफ डेवलपिंग ARI इन दिस कम्युनिटी वर 231. कुछ बच्चे ऐसे भी थे जिनको अभी ARI नहीं था लेकिन दे वर एट रिस्क ऑफ डेवलपिंग ARI. और टोटल नंबर ऑफ चिल्ड्रन इन दिस कम्युनिटी जिनको एग्जामिन किया गया वो कितने थे, 1903. सो प्रेवलेंस ऑफ चिल्ड्रन विद ARI क्या होगा, हमारे पास ARI के केसेस कितने थे, 75 डिवाइडेड बाय टोटल एग्जामिंड 1903 मल्टीप्लाई बाय 100, यानी 3.94% बच्चे जो थे वो प्रेवलेंस है ARI का इस पर्टिकुलर कम्युनिटी के अंदर. नाउ लेट्स सी द प्रेवलेंस ऑफ चिल्ड्रन एट रिस्क ऑफ ARI. कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो इनको अभी ARI नहीं है लेकिन दे आर एट रिस्क ऑफ डेवलपिंग दिस डिजीज़. सो वो कितने थे, 231 डिवाइडेड बाय 1903 मल्टीप्लाई बाय 100, 12.13%. 12.13% प्रेवलेंस है उन बच्चों की जो एट रिस्क ऑफ ARI हैं, क्लियर. ओके, हमारे पास सेकंड जो मेजर है डिजीज फ्रीक्वेंसी का वो है इंसिडेंस. नाउ दिस इज़ अ लिटिल ट्रिकी पार्ट, आपने बहुत गौर से देखना है. प्रेवलेंस था proportion of diseased people in a particular at a particular period of time at a specified point in time, lekin incidence kya hai, the proportion of people who developed a particular disease over a specified period of time, those people who were disease free at the beginning of the study but were at risk of developing disease. yani ke जो लोग स्टडी के शुरू में या जिस वक्त हमने एग्ज़ामिन किया उनको, उनको डिजीज़ नहीं थी लेकिन दे वर एट रिस्क ऑफ डेवलपिंग डिजीज़, क्लियर. जैसे अभी हमने पिछले एग्जांपल में बात की कि 231 बच्चे जो थे वो दे वर एट रिस्क ऑफ डेवलपिंग डिजीज़, तो अब अगर हम उन्हीं बच्चों को दोबारा चेक करें और उनमें से किसी ने डिजीज़ डेवलप कर ली है तो दैट वुड बी आवर इंसिडेंस, क्लियर. इंसिडेंस में हम पूरी पॉपुलेशन को नहीं चेक करेंगे, सिर्फ उन लोगों को चेक करेंगे जो शुरू की स्टडी में एट रिस्क थे. इंसिडेंस इज ऑलवेज प्रेजेंटेड एज परसेंटेज पर ईयर पर सर्टन टाइम,
पर ईयर भी हो सकता है, पर 2 ईयर्स भी हो सकता है, पर 5 ईयर्स भी हो सकता है। ज़्यादातर चूंकि स्टेटिस्टिक्स जो हैं वो पर ईयर दी जाती हैं, तो इसलिए इसको हमने पर ईयर कर दिया है। आई होप यू अंडरस्टैंड व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन प्रेवलेंस एंड इंसिडेंस। क्लियर? प्रेवलेंस हम तमाम एग्जामिन्ड पॉपुलेशन की ड्रॉ करते हैं, जितनी पॉपुलेशन हमने एग्जामिन की उसमें से कितने लोग डिजीज थे वो हमारा प्रेवलेंस था। लेकिन इंसिडेंस, जो लोग एट रिस्क थे उनको हमने कुछ अरसे तक फॉलो किया और कुछ टाइम बाद हमने देखा कि उनमें से कितने लोगों ने डिजीज़ डिवेलप कर ली है, तो दैट बिकम्स आवर इंसिडेंस, राइट? यानी नए केसेस कितने हुए। सो इंसिडेंस का फॉर्मूला क्या है? सेम, ए डिवाइडेड बाई ए प्लस बी इंटू 100। लेकिन इसमें क्या चेंज आ गया? पर ईयर। व्हाट इज ए? नंबर ऑफ पीपल हु डिवेलप डिजीज ओवर अ स्पेसिफिक पीरियड ऑफ टाइम। देवर डिजीज फ्री इन द बिगिनिंग ऑफ द स्टडी बट एट रिस्क ऑफ डिवेलपिंग डिजीज। बी, नंबर ऑफ पीपल हु डू नॉट डिवेलप दिस डिजीज बट दे आर स्टिल एट रिस्क ऑफ डिवेलपिंग दिस डिजीज। और ए प्लस बी, टोटल नंबर ऑफ पीपल एट रिस्क ऑफ डिवेलपिंग डिजीज। चलें जी एग्जाम्पल देखते हैं। येस, द सेम एग्जाम्पल। पिछले प्रेवलेंस की एग्जाम्पल में हमने देखा था कि 231 बच्चे जो थे वो एट रिस्क ऑफ डिवेलपिंग ARI थे, ठीक है? 12.13 जिनका प्रेवलेंस उस वक्त हमारे पास आ रहा था। अब इन्हीं 231 बच्चों को अगर हम एक साल के बाद दोबारा चेक करें तो उनमें से हमने देखा कि 36 बच्चों ने डिजीज़ डिवेलप कर ली है। सो इंसिडेंस ऑफ डिजीज़ इन चिल्ड्रन विद ARI हो जाएगा 36 डिवाइडेड बाय 231 मल्टीप्लाई बाय 100, और ये हो जाएगा 15.58 पर ईयर, ठीक है? 15.58 पर ईयर। रिमेंबर, हमारे पास टोटल पॉपुलेशन या टोटल बच्चे जिनको एग्जामिन किया गया था वो 1903 थे। हमने उसके साथ नहीं डिवाइड किया, हमने सिर्फ उस ग्रुप के साथ डिवाइड किया जो एट रिस्क था, ठीक हो गया? सो 15.58% आपका इंसिडेंस आ गया पर ईयर। लेट्स सी अनदर एग्जांपल। ओके, 2017 में हमने एक स्टडी की और हमने देखा कि 740 लोग जो थे वो एट रिस्क थे डायबिटिक रेटिनोपैथी डेवलप करने में, ठीक है? 740 पीपल वर आइडेंटिफाइड एट रिस्क ऑफ डेवलपिंग डायबिटिक रेटिनोपैथी इन जनवरी 2017। नंबर ऑफ पीपल हु डेवलप्ड डायबिटिक रेटिनोपैथी इन जनवरी 2019 वर 49। यानी 2 साल के बाद जब इसी 740 के ग्रुप को चेक किया गया तो 49 लोग जो थे उनमें डायबिटिक रेटिनोपैथी डेवलप हो चुकी थी। नंबर ऑफ पीपल हु डिड नॉट डेवलप डायबिटिक रेटिनोपैथी 691 थे। सो इंसिडेंस ऑफ डायबिटिक रेटिनोपैथी कितना हो जाएगा? ए डिवाइडेड बाई ए प्लस बी मल्टीप्लाई बाई 100, और वो होगा 49 डिवाइडेड बाई 740 मल्टीप्लाई बाई 100। ये 6.62% आ गया, ठीक है? बट दिस इज पर 2 ईयर्स। वाई 2 ईयर्स? बिकॉज जनवरी 2017 में हमने स्टडी स्टार्ट की थी और जनवरी 2019 में हमने उनको दोबारा से चेक किया था। सो ये हमारे पास 6.62 पर 2 ईयर्स आ गया। और इसको अगर हम पर ईयर करना चाहें तो सिंपली डिवाइड बाय 2 और ये आपके पास आ जाएगा 3.31 पर ईयर। क्लियर? सो इंसिडेंस इज ऑलवेज अबाउट पीपल हु आर एट रिस्क। ओके, नाउ कमिंग टू स्टडी डिजाइंस। ये तो था हमारा डिजीज़ फ्रीक्वेंसी मेजर करने का तरीका, प्रेवलेंस एंड इंसिडेंस के थ्रू। और चूंकि हम जब रिसर्च प्रोसेस में आगे बढ़ेंगे तो ये प्रेवलेंस एंड इंसिडेंस जो है ये हमारे साथ साथ चलता रहेगा। तो इसलिए आपको प्रेवलेंस और इंसिडेंस कैलकुलेशन जो है फ्रॉम अ क्वेश्चन वो बहुत
ईजिली आना चाहिए. नाउ द इम्पॉर्टेंट थिंग इज स्टडी डिज़ाइन. हमारे साइनॉप्सिस में स्टडी डिज़ाइन मटेरियल्स एंड मेथड्स का एक बहुत इम्पॉर्टेंट पार्ट है, कॉम्पोनेंट है. एंड वाई स्टडी डिज़ाइन, स्टडी डिज़ाइन की ज़रूरत क्यों पेश आ रही है? ठीक है, हमारे पास कुछ स्टैंडर्ड स्टडी डिज़ाइंस हैं और उन्हीं में हम उनको यूज़ करते हैं. क्योंकि जब हम जब भी कुछ प्रोजेक्ट प्लान करते हैं उसकी पहले हम डिज़ाइनिंग करते हैं. जैसे आप रिसर्च प्रोजेक्ट प्लान कर रहे हैं तो साइनॉप्सिस के थ्रू आप उसकी डिज़ाइनिंग कर रहे हैं. कोई बिल्डर जो है वो एक बिल्डिंग बनाने जाता है तो पहले वो इस बिल्डिंग की डिज़ाइन बनाता है. या इवन ये ख़वातीन जब कोई ड्रेस बनाने जाती हैं तो वो उसकी प्रॉपर डिज़ाइनिंग करती हैं, उसके बाद उसको बनवाती हैं. सो व्हाई डिज़ाइन इज़ इम्पॉर्टेंट, ताकि आपको हर चीज़ का पता हो आप क्या करने जा रहे हैं. सो लेट्स सी हमारे पास एपिडेमियोलॉजी में कौन कौन से स्टडी डिज़ाइंस अवेलेबल हैं जो हम हेल्थ सेक्टर के अंदर अपने रिसर्च प्रोजेक्ट्स में यूज़ कर सकते हैं. सो बेसिकली वी हैव टू डिज़ाइंस. ठीक है, ब्रॉड बेस्ड टू डिज़ाइंस हैं, इंटरवेंशन स्टडीज़ और नॉन इंटरवेंशन स्टडीज़. अब इनके नाम से ही क्लियरली आपको पता चल रहा है कि एक में इंटरवेंशन होती है और दूसरे में इंटरवेंशन नहीं होती. इंटरवेंशन क्या है? इंटरवेंशन आप यूजुअली जब आप बोलते हैं इंटरवेंशन, दैट मींस मदाखलत. ठीक है, या किसी चीज़ में इंटरवीन करना, किसी चीज़ में कोई एफर्ट डालना. मदाखलत पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है. क्लियर? तो लेट्स सी आगे इनके कौन कौन से हमारे पास टाइप्स हैं. इंटरवेंशन स्टडीज़ में हमारे पास एक टाइप है और वो है एक्सपेरिमेंटल स्टडी. ठीक हो गया. नॉन इंटरवेंशन में हमारे पास तीन टाइप्स हैं, डिस्क्रिप्टिव स्टडीज़, एक्सप्लोरेटरी स्टडीज़ और एनालिटिकल, या उसको हम कंपैरेटिव स्टडी भी कहते हैं. ठीक है, एनालिटिकल और कंपैरेटिव स्टडी भी हम उसको कहते हैं. डिस्क्रिप्टिव स्टडी की हमारे पास अगेन दो एग्जांपल्स हैं, दो टाइप्स हैं, स्मॉल स्केल केस स्टडी या लार्ज स्केल क्रॉस सेक्शनल स्टडी. एक्सप्लोरेटरी स्टडी स्टैंड्स अलोन, इसकी हमारे पास फर्दर कोई टाइप नहीं है. जबकि एनालिटिकल में अगेन हमारे पास तीन टाइप्स आ जाती हैं, एनालिटिकल या कंपैरेटिव क्रॉस सेक्शनल, एनालिटिकल या कंपैरेटिव केस कंट्रोल और एनालिटिकल या कंपैरेटिव कोहोर्ट स्टडी. ठीक है, डिस्क्रिप्टिव और एनालिटिकल जो है ये कभी कभी साइड बाय साइड भी चलती है. ठीक है, दोनों इंटरलिंक्ड भी हो सकते हैं. क्लियर? सो अब हम इनको वन बाय वन डिटेल में देखते हैं और साथ के साथ आप अपने जो रिसर्च टॉपिक होगा उसके अकॉर्डिंगली आप ये भी डिसाइड करेंगे कि आपको कौन सा स्टडी डिज़ाइन जो है वो अपने रिसर्च टॉपिक के लिए सिलेक्ट करना है. सो फर्स्ट ऑफ ऑल इंटरवेंशन स्टडीज़, जैसे कि हमने कहा कि इंटरवेंशन स्टडीज़ जैसे कि नाम से ही जाहिर है कि उसमें कोई इंटरवेंशन होती है, उसमें इंटरवीन किया जाता है. राइट साइड पे आपको जो रेक्टेंगल्स नज़र आ रहे हैं इसमें हम वो टॉपिक या स्टडी डिज़ाइन कवर करते जाएंगे, वो आपको ब्लू में नज़र आता जाएगा. सो इट विल बी इजी टू फॉलो विच स्टडी डिज़ाइन वी हैव कवर. Intervention studies describe and analyze the research topic or research question before and after intervention, and it measures the outcome of these intervention. Yani intervention studies wo hain jinme intervention se pehle aur intervention ke baad ki situation jo hai wo measure ki jati hai aur uska jo outcome hai wo measure kiya jata hai.
फॉर एग्ज़ाम्पल क्लिनिकल मेडिसिन में ये बहुत कॉमन है, जैसे किसी नई दवाई का अगर एक्सपेरिमेंट करना है तो उसको कुछ बिफ़ोर दैट मेडिसिन एप्लीकेशन क्या कंडीशन थी या क्या सिचुएशन थी और उस मेडिसिन को देने के बाद क्या सिचुएशन है वो मेजर किया जाता है, यानी उसका आउटकम मेजर किया जाता है कि पेशेंट की कंडीशन पे या डिज़ीज़ पर उस मेडिसिन का क्या इफ़ेक्ट आया है। ठीक हो गया, क्लिनिकल मेडिसिन में भी इसको यूज़ किया जाता है लेकिन पब्लिक हेल्थ में भी इसका काफ़ी यूज़ है इंटरवेंशन स्टडीज़ का। ये देखिए फॉर एग्ज़ाम्पल दिस इज़ अ वेरी क्लासिकल एग्ज़ाम्पल ऑफ एन इंटरवेंशन स्टडी। हम जो हेल्थ एजुकेशन करते हैं उसका क्या इम्पैक्ट होता है, वो बहुत ज़रूरी होता है। अब आप कहेंगे कि जी उसका इम्पैक्ट क्वांटिटेटिव कैसे हो सकता है, तो अगर आप किसी स्कूल में जहाँ पे आपने स्क्रीनिंग की और बच्चों को ग्लासेस दिए लेकिन कुछ टाइम बाद आपने देखा कि बच्चे वो ग्लासेस नहीं यूज़ कर रहे, तो ये बिफोर सिचुएशन हो गई। अब आपने इंटरवेंशन क्या की, उनको इंटेंसिव हेल्थ एजुकेशन दी कि अगर वो ग्लासेस नहीं यूज़ करेंगे तो क्या उनकी आईसाइट पे इफ़ेक्ट आएगा, उनकी विजन कमज़ोर हो जाएगी, मज़ीद डिटोरियोरेट कर जाएगी, और फिर उसके बाद अब दोबारा चेक करेंगे कि आफ्टर दिस हेल्थ एजुकेशन सेशन अब कितने बच्चे हैं जिन्होंने अपनी ग्लासेस दोबारा से पहनना शुरू कर दी हैं। ठीक है, तो सो पब्लिक हेल्थ सेक्टर में आप इंटरवेंशन स्टडीज़ को बहुत अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं। एंड दिस एग्ज़ाम्पल ऑफ हेल्थ एजुकेशन इन स्कूल्स स्क्रीनिंग, ये एक बहुत ही ज़बरदस्त हेल्थ आपका रिसर्च प्रोजेक्ट हो सकता है। सो इफ़ एनीबडी इज़ इंटरेस्टेड प्लीज़ यू आर मोस्ट वेलकम टू टेक अप दिस एज योर रिसर्च टॉपिक फॉर योर 8th सेमेस्टर एंड फॉर डेवलपिंग योर साइनोप्सिस टू। अब आ गई हमारी एक्सपेरिमेंटल स्टडी विच इज़ मोर और लेस द सेम, जिसकी जिस तरह अभी हमने बात की। एक्सपेरिमेंटल स्टडी इज़ द ओनली डिज़ाइन दैट कैन एक्चुअली प्रूव कॉजेशन ऑफ डिजीज और कंडीशन। इंडिविजुअल्स आर रैंडमली एलोकेटेड टू टू ग्रुप्स, वन ग्रुप इज सब्जेक्टेड टू इंटरवेंशन और एक्सपेरिमेंटेशन एंड द अदर ग्रुप इज फॉर कंपेरिजन। द आउटकम of intervention is obtained by comparing both groups। ठीक है, सो जैसे पीछे अभी मैंने आपको स्कूल की एग्जांपल दी, यस इस तरह अपने स्कूल की एग्जांपल दी, तो आप ये भी कर सकते हैं कि दो ग्रुप्स बना लें जो ग्लासेस नहीं यूज़ कर रहे। सो एक वो ग्रुप होगा जिनको जो ग्लासेस यूज़ कर रहे हैं या नहीं यूज़ कर रहे उनको हमने कोई हेल्थ एजुकेशन नहीं दी, लेकिन दूसरा वो ग्रुप जिनको हमने हेल्थ एजुकेशन दी, और जब हम उनके रिजल्ट्स कंपेयर करेंगे तो हम देखेंगे कि कौन सा ग्रुप जो है वो ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। ठीक है, दिस इज़ अगेन अनदर वेरी गुड रिसर्च टॉपिक। इफ़ एनीबडी इज़ इंटरेस्टेड प्लीज़ डू टेक दिस एक्सपेरिमेंटल स्टडी एज योर रिसर्च टॉपिक, फिर हम उसको बाद में ज़्यादा डिटेल में डिस्कस करेंगे। ओके जी, सो नेक्स्ट हमारे पास आ गया नॉन इंटरवेंशन स्टडी डिज़ाइंस, यानी वो स्टडी डिज़ाइंस जिसमें हम कोई इंटरवेंशन नहीं कर रहे, कोई इंटरवीन नहीं कर रहे, कोई मदाखलत नहीं कर रहे, सिर्फ हम उसको ऑब्ज़र्व कर रहे हैं और अपना जो हमारा रिसर्च क्वेश्चन है उसको सिर्फ डिस्क्राइब एंड एनालाइज कर रहे हैं। ठीक है, सो नॉन इंटरवेंशन स्टडीज ओनली डिस्क्राइब एंड एनालाइज द रिसर्च क्वेश्चन एंड नो इंटरवेंशन इज मेड। ठीक हो गया, हमारे पास इन नॉन इंटरवेंशन स्टडीज में पहली टाइप जो है वो है एक्सप्लोरेटरी स्टडी। और एक्सप्लोरेटरी स्टडी जिस तरह नाम से ही जाहिर है एक्सप्लोरेटरी है, small scale study of a short duration when little is known about situation or problem। ठीक है, जहाँ पे कोई नई सिचुएशन आ जाती है, कोई नई डिजीज़ आ जाती है, कोई नई कंडीशन आ जाती है जिसके बारे में बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन अवेलेबल नहीं होती, वहाँ पर हम एक्सप्लोरेटरी स्टडी करते हैं।
ये स्मॉल स्केल और शॉर्ट ड्यूरेशन स्टडी होती है। अब हम आ जाते हैं डिस्क्रिप्टिव स्टडी की तरफ। ठीक है, मोस्टली हमारी रिसर्च स्टडीज डिस्क्रिप्टिव होती हैं। व्हाई? बिकॉज इट इन्वॉल्व्स डिस्क्राइबिंग द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ पर्टिकुलर सिचुएशन, अ पर्टिकुलर इवेंट और अ पर्टिकुलर डिजीज और कंडीशन। ठीक हो गया, या अ पर्टिकुलर केस स्टडी भी हो सकता है। सो डिस्क्रिप्टिव स्टडी जो है वो बेसिकली डिस्क्राइब करती है कैरेक्टरिस्टिक्स को। डिस्क्रिप्टिव स्टडी दो तरह की होती है, स्मॉल स्केल केस स्टडी भी हो सकती है और एक लार्ज स्केल इन डेप्थ कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ वन और मोर केसेस भी हो सकती है। ठीक हो गया, अगर हम उसको स्मॉल स्केल पे करते हैं, जैसे हमने कोई केस आइडेंटिफाई किया है, ठीक है, वो केस कोई पेशेंट भी हो सकता है, कोई हेल्थ सेंटर भी हो सकता है, कोई विलेज भी हो सकता है विच इज़ सफरिंग फ्रॉम सम कंडीशन, अ डिस्ट्रिक्ट, अ पॉपुलेशन, कोई भी चीज़, एन एपिडेमिक इवन, वो आपकी केस स्टडी हो सकती है। ठीक है, और उस केस स्टडी के ऊपर आप जब स्मॉल स्केल स्टडी करते हैं तो उसको हम डिस्क्रिप्टिव स्टडी या स्मॉल स्केल केस स्टडी का नाम देते हैं। ठीक हो गया, डिस्क्रिप्टिव स्टडी कैन ऑल्सो बी कैरिड आउट ऑन अ लार्ज स्केल क्रॉस सेक्शनल स्टडी। और लार्ज स्केल क्रॉस सेक्शनल स्टडी में क्या होगा? डिस्क्राइबिंग एंड क्वान्टिफाइंग वेरिएबल्स। ठीक है, वही वेरिएबल्स जो हमने इस केस के आइडेंटिफाई किए, अब हमने उसको एक लार्ज स्केल पर लेकर जाना है। आप इनको इंडिविजुअली भी कर सकते हैं और इसको एक सीरीज़ में भी कर सकते हैं। सीरीज़ में कैसे होता है? एक्सप्लोरेटरी स्टडी करते हैं डिजीज़ के बारे में या कंडीशन के बारे में या इवेंट, एपिडेमिक, कोई भी चीज़ है उसके बारे में कुछ आइडिया नहीं है, तो एक एक्सप्लोरेटरी स्टडी की जाती है। ठीक है, थोड़ी सी इंफॉर्मेशन आती है, उसी एक्सप्लोरेटरी स्टडी को अब आप एक डिस्क्रिप्टिव स्टडी में स्मॉल स्केल केस स्टडी में चेंज कर देते हैं और उस केस स्टडी को, उस केस को डिटेल में स्टडी किया जाता है। ठीक है, एक केस या चंद एक लिमिटेड केसेस को डिटेल में स्टडी किया जाता है। उसके बाद उसी केस स्टडी को आप फर्दर एक लार्ज स्केल क्रॉस सेक्शनल स्टडी में भी कन्वर्ट कर सकते हैं और एक बड़ी पॉपुलेशन के ऊपर उसको अप्लाई कर सकते हैं। अब हमारे पास मेन या एनालिटिकल या कंपैरेटिव स्टडी आ गई, जो कि एक्चुअली इस्टैब्लिश करती है कॉजेज एंड रिस्क फैक्टर्स फॉर सर्टेन प्रॉब्लम्स। ठीक है, रिमेंबर हमने एपिडेमियोलॉजी की डेफिनेशन में क्या क्या चीज़ें आइडेंटिफाई की थी? डिटर्मिनेंट्स यानी कॉजेज, डिस्ट्रीब्यूशन जो हमने पीछे अपने प्रेवलेंस या क्रॉस सेक्शनल स्टडीज़ में ज़्यादातर हम प्रेवलेंस और इंसिडेंसेस फाइंड आउट करते हैं। Incidence is a little difficult to identify in studies, but prevalence, yes, cross-sectional studies जो हैं उनका outcome prevalence ही होता है। और यहाँ पर हमने देख रहे हैं analytical या comparative में हम causes and risk factors। So epidemiology के जो तीन main factors हैं वो इन studies में हम identify कर रहे हैं। ठीक है, so analytical या comparative में हम causes और रिस्क फैक्टर्स जो हैं वो इस्टैब्लिश करते हैं। और इसमें मेनली हम इसको कैसे करते हैं? दो ग्रुप्स में, एक ग्रुप जो कंट्रोल ग्रुप होता है जिसमें कोई डिजीज़ नहीं होती या नॉट एट रिस्क ऑफ डेवलपिंग एनी डिजीज़, और फिर उसको हम कंपेयर करते हैं। ठीक है, ये कैसे की जाती हैं एनालिटिकल और कंपैरेटिव स्टडीज़, ये हम आगे डिटेल में देखते हैं। हमारे पास एनालिटिकल और कंपैरेटिव स्टडीज़ में तीन जो हैं टाइप्स हैं, क्रॉस सेक्शनल, केस कंट्रोल और कोहोर्ट स्टडी। ठीक है, पीछे भी हमने डिस्क्रिप्टिव में भी देखा था कि हम लार्ज स्केल क्रॉस सेक्शनल स्टडी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हम एनालिटिकल जो स्टडीज़ हैं उसमें हम कंपैरिजन भी
कर सकते हैं इन क्रॉस सेक्शनल स्टडीज़ में, और अगर हम कंपैरिजन करते हैं देन इट बिकम्स एनालिटिकल क्रॉस सेक्शनल स्टडीज। ठीक हो गया। सो क्रॉस सेक्शनल एनालिटिकल स्टडी एम्स एट क्वांटिफाइंग द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सर्टेन वेरिएबल्स इन अ स्टडी पॉपुलेशन। ठीक है, वो उसके फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स भी हो सकते हैं, कवरेज भी हो सकता है, लोगों का नॉलेज एटीट्यूड एंड बिहेवियर्स भी हो सकता है। सो देर आर मैनी टाइप्स विच यू कैन डू इन क्रॉस सेक्शनल स्टडीज। ठीक हो गया। और क्रॉस सेक्शनल स्टडीज़ जो हैं वो डिस्क्राइब भी करते हैं, यानी डिस्क्रिप्शन भी देते हैं और कंपैरिजन भी करते हैं। ठीक है, पीछे हमने डिस्क्रिप्टिव स्टडी में देखा था कि वो सिर्फ डिस्क्रिप्शन होती है या उसका मेन आउटकम जो है वो प्रेवलेंस है, बट यहाँ पर आप कंपैरिजन भी कर सकते हैं। हमारे पास सेकेंड टाइप आ गई केस कंट्रोल स्टडी, वन ऑफ माई वेरी वेरी फेवरेट टाइप ऑफ स्टडी डिज़ाइन। और इस स्टडी डिज़ाइन में हम क्या करते हैं, केस कंट्रोल स्टडी, ये कंपैरेटिव है, एनालिटिकल है, और इसमें हम क्या करते हैं, हम दो ग्रुप्स को, दो ग्रुप्स ऑफ पेशेंट्स जो हैं या दो ग्रुप्स ऑफ सब्जेक्ट्स जो हैं उनको कंपेयर करते हैं। एक हमारा एक्सपोज्ड ग्रुप होता है और एक हमारा कंट्रोल्ड या कंपैरेटिव ग्रुप होता है। ठीक है, कंट्रोल्ड या कंपैरेटिव ग्रुप होता है, एक जो है वो एक्सपोज्ड होता है डिजीज़ या रिस्क फैक्टर को, और दूसरा जो ग्रुप है कंट्रोल्ड ग्रुप वो दैट इज़ विद नो डिजीज़ और विदाउट एनी एक्सपोजर टू रिस्क फैक्टर्स। और हम इसमें कंपेयर क्या करते हैं, कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर्स जो हैं वो कंपेयर करते हैं। नाउ द इम्पॉर्टेंट थिंग इज केस कंट्रोल स्टडी इज़ रिट्रोस्पेक्टिव। रिट्रोस्पेक्टिव का क्या मतलब हुआ, यानी प्रेजेंट से पास्ट में हम इंफॉर्मेशन लेते हैं, प्रेजेंट डे केसेस जो हैं उनसे इंफॉर्मेशन उनके पास्ट की ली जाती है और फिर कंपैरिजन, क्वांटिफाइबल कंपैरिजन किया जाता है कि क्या कंट्रीब्यूटिंग रिस्क फैक्टर्स हैं जो इस डिजीज़ को कॉज कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल, ये एक बहुत मशहूर स्टडी है डॉलन हिल, ये 1980s में हुई थी लंग कैंसर, 80s में, चूँकि लंग कैंसर एकदम से बहुत ज़्यादा पीक पे आया तो उस वक्त ये स्टडी हुई थी एंड इट्स वेरी पॉपुलर स्टडी, जिसमें लंग्स कैंसर जो कि एक इस्टेब्लिश्ड कॉज उसका स्मोकिंग था, तो उसको एक केस कंट्रोल स्टडी की गई हैवी स्मोकर्स और नॉन स्मोकर्स के ऊपर, और उसमें देखा गया कि हैवी स्मोकर्स में कितना लंग कैंसर है और नॉन स्मोकर्स ग्रुप में लंग कैंसर कितना है, और उन दोनों को फिर कंपेयर किया गया उनके रिस्क फैक्टर्स के अकॉर्डिंगली। लेट्स सी हाउ इट वाज डन। ये देखें, ये पास्ट में इंफॉर्मेशन जा रही है, ठीक है, प्रेजेंट डे हमने केसेस लिए और अब हमने पास्ट में जाके इसकी इंफॉर्मेशन ली। ठीक है, फॉर एग्जांपल ये हमारे पास डिजीज़ केसेस, दो ग्रुप्स आ गए, ठीक है, एक एक्सपोज्ड और एक कंट्रोल्स, यानी एक में डिजीज़ है एक में नहीं है। अब हम देखते हैं कि इनको हमने कंपेयर किस तरह करना है। डिजीज्ड ग्रुप जो है यानी जिसमें लंग कैंसर मौजूद है, पहले हम देखते हैं कि वो उनमें से कितने लोग हैं जो एक्सपोज्ड हैं रिस्क फैक्टर्स को और कितने लोग हैं जो एक्सपोज्ड नहीं है रिस्क फैक्टर्स को। रिस्क फैक्टर क्या था हमारे पास, हैवी स्मोकिंग, यानी हैवी स्मोकिंग कर रहे थे या नॉन स्मोकर्स थे, और जिनमें डिजीज़ नहीं है या लंग कैंसर नहीं था उनमें, वो उस ग्रुप में हमने देखा उसमें भी कई लोग हैवी स्मोकर्स थे लेकिन उनको लंग कैंसर नहीं हुआ, और फिर उसमें कई लोग नॉन स्मोकर्स थे। अब हम इन दोनों ग्रुप्स के आउटकम को कंपेयर करेंगे, ठीक है, उनकी लंग्स की कंडीशन के ऊपर उसको कंपेयर करेंगे। आई मीन इसमें आप और एग्जांपल्स भी ऐड कर सकते हैं, बट जस्ट चूँकि सिर्फ हम लंग कैंसर की एग्जांपल डिस्कस कर रहे हैं, लेट्स सी दिस एग्जांपल, यस, अब आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा।
सो हमने डिजीज़ ग्रुप और नॉन डिजीज़ ग्रुप यानी एक्सपोज्ड और कंट्रोल ग्रुप को कंपेयर करना है. सो आपने देखा जो नॉन स्मोकर्स थे, जो रिस्क फैक्टर है बेसिकली नॉन स्मोकर्स, लेकिन उनमें से भी कुछ में लंग कैंसर डेवलप हुआ, जबकि हैवी स्मोकर्स में डेफिनेटली हुआ. जब आप कंट्रोल ग्रुप में देखेंगे जिनको डिजीज़ नहीं था, सो हो सकता है उनमें से भी कुछ लोग कहेंगे वो हैवी स्मोकर्स थे और कुछ नॉन स्मोकर्स थे. सो नॉन हैवी स्मोकर्स में लंग कैंसर क्यों नहीं डेवलप हुआ, ठीक है, जबकि रिस्क फैक्टर दोनों में मौजूद है, कंट्रोल में भी और एक्सपोज में भी. तो यही जो चीज़ें हैं ये हमने कंपेयर करनी हैं और फिर इसका आउटकम देखना है कि क्या कॉन्ट्रीब्यूटिंग फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से डिजीज़ इन रिस्क फैक्टर्स की वजह से डेवलप हो रही है या नहीं हो रही है, और अगर हो रही है तो कितने परसेंटेज में हो रही है, और अगर नहीं हो रही है तो उसका क्या परसेंटेज है. ठीक हो गया. अब हेयर कम्स अगेन अनदर ऑफ माय वेरी फेवरेट स्टडी डिज़ाइन, जो कि है कोहॉर्ट. कोहॉर्ट बेसिकली कहते हैं एक ग्रुप ऑफ पीपल, ठीक है, एक दस्ता, ठीक है. सो ग्रुप ऑफ पीपल, कोहॉर्ट स्टडी डिज़ाइन इज़ अ ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स, अ ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स दैट आर एक्सपोज टू रिस्क फैक्टर्स एंड इज कंपेयर्ड विद इंडिविजुअल्स हु आर नॉट एक्सपोज टू रिस्क फैक्टर्स. अब आप कहेंगे कि ये तो बिल्कुल केस कंट्रोल है. जी हाँ, ये बिल्कुल केस कंट्रोल ही है. फ़र्क सिर्फ ये है कि ये प्रोस्पेक्टिव स्टडी है, ठीक है. केस कंट्रोल जो है वो रिट्रोस्पेक्टिव है, यानी प्रेजेंट से पास्ट की इंफॉर्मेशन ली जा रही है, और कोहॉर्ट स्टडी जो है वो प्रेजेंट से फ्यूचर की इंफॉर्मेशन लेगी, यानी प्रोस्पेक्टिव स्टडी है, ठीक है. और फ्यूचर की इंफॉर्मेशन कैसे ली जाएगी, सिंपली पेशेंट को या डिजीज़ को या सब्जेक्ट को फॉलो किया जाएगा फॉर सर्टन पीरियड ऑफ टाइम, उसका फॉलो अप होगा. केस कंट्रोल में हमने पास्ट इंफॉर्मेशन ली, यानी उसकी हिस्ट्री मेनली, हिस्ट्री या जो पिछले जितने भी डायग्नोस्टिक टेस्ट हुए हैं वो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होंगे. लेकिन कोहॉर्ट में हम उसी कंडीशन को, उसी डिजीज़ को, उसी पेशेंट को, उसी सब्जेक्ट को फ्यूचर में फॉलो कर सकते हैं, फॉर 6 मंथ्स, फॉर 3 मंथ्स, फॉर 1 ईयर, फॉर 2 ईयर, डिपेंडिंग अपॉन योर स्टडी. अब इसको हम कैसे करते हैं, ये हमने ग्रुप ऑफ पीपल लिया विद नो डिजीज़, हमने उनको एक्सपोज किया रिस्क फैक्टर्स को, ठीक है, रिस्क फैक्टर्स को एक्सपोज किया. अब हम देखते हैं जो रिस्क फैक्टर्स को एक्सपोज थे उसमें कुछ लोगों ने डिजीज़ डेवलप कर ली, कुछ ने नहीं की. जिनमें रिस्क फैक्टर्स नहीं थे उनमें से भी कुछ लोगों ने डिजीज़ डेवलप कर ली, कुछ ने नहीं की. और इन्हीं आउटकम्स को, इन्हीं रिजल्ट्स को, इन्हीं स्टेटिस्टिक्स को, इन्हीं क्वांटिफाइबल मेजर्स को अब हमने कंपेयर करना है, ठीक है. एंड रिमेंबर, ये चूंकि प्रोस्पेक्टिव स्टडी है तो ये प्रेजेंट डे से फ्यूचर में जाती है. ठीक हो गया. इज दैट क्लियर? ओके, सो दैट वाज द एंड ऑफ आवर टुडेज लेक्चर. और स्टडी डिज़ाइंस इज़ वन ऑफ माय फेवरेट टॉपिक, अ लिटिल ट्रिकी, बट एक दफ़ा आपको समझ आ जाएगा देन इट विल बी वेरी इजी, और आप डिफरेंट स्टडी डिज़ाइंस को इंजॉय करेंगे. आपके पास जो इस वक्त रीडिंग मटेरियल मौजूद है, अगर आप उसको गो थ्रू करें तो आप उसमें से स्टडी डिज़ाइंस आइडेंटिफाई कर सकते हैं. एंड दैट इज़ व्हाट आई वांट यू टू डू, टू गो थ्रू योर रीडिंग मटेरियल. आपके पास एक स्टडी मौजूद है जो पाकिस्तान की ब्लाइंडनेस प्रेवलेंस सर्वे है, और उसमें आपने आइडेंटिफाई करना है कि उस टीम ने कौन कौन से स्टडी डिज़ाइंस जो हैं वो कंबाइन किए हैं. रिमेंबर, एक रिसर्च प्रोजेक्ट में आप 2-3 स्टडी डिज़ाइन कंबाइन भी कर सकते हैं. ओके, अगेन द सेम,
एमसीक्यूज़ बनाने हैं, आपने एससीक्यूज़ बनाने हैं, या आपका ग्रुप वर्क है। ठीक हो गया। यस, अब आपके लिए थोड़ा सा होमवर्क भी है, और होमवर्क आपके लिए ये है कि आपने एपिडेमियोलॉजी के प्रेवलेंस और इंसिडेंस के थोड़ी सी एक्सरसाइजेस करने हैं। लेट्स सी, चार क्वेश्चन हैं सिर्फ। पहला क्वेश्चन, इन अ स्कूल 3672 चिल्ड्रन वर स्क्रीन फॉर रिफ्रैक्टिव एरर्स। आप लोगों ने बहुत सारी स्कूल स्क्रीनिंग्स की हुई हैं, सो यू नो हाउ इट वर्क्स। 103 चिल्ड्रन वर आइडेंटिफाइड विद मायोपिया एंड 39 वर डायग्नोज विद हाइपरमेट्रोपिया। आपको मालूम करना है द प्रेवलेंस ऑफ रिफ्रैक्टिव एरर इन दिस स्कूल। क्लियर। सेकंड हमारे पास सवाल है, इन ए डिस्ट्रिक्ट एक्स वाई जेड द प्रेवलेंस ऑफ ब्लाइंडनेस इज 1.2% व्हाइल द पॉपुलेशन ऑफ दिस डिस्ट्रिक्ट इज 9,858 पीपल। हाउ मैनी पीपल आर ब्लाइंड। जिस तरह आप प्रेवलेंस मालूम कर सकते हैं उसको उल्टा तरीके से करके आप नंबर ऑफ पीपल भी मालूम कर सकते हैं, यानी परसेंटेज आपके पास है, टोटल पॉपुलेशन आपके पास है, इसको रिवर्स वर्कआउट कीजिए एंड यू विल फाइंड आउट नंबर ऑफ ब्लाइंड पीपल। तीसरा सवाल है, एट द बिगिनिंग ऑफ अ स्टडी 637 पीपल जिनका एज ग्रुप था 40 to 50 ईयर्स, दे वर फाउंड एट रिस्क ऑफ डिवेलपिंग ग्लूकोमा। आफ्टर 2 ईयर्स same group of 637 people were examined again and 9 were found with glaucoma. The remaining still at risk. None of them moved out of that place or died during these 2 years. Aapko malum karna hai the incidence of glaucoma per year. Theek hai, humne 2 saal ke baad ye in logon ko dobara se examine kiya tha, लेकिन आपको ग्लूकोमा का इंसिडेंस निकालना है पर ईयर, यानी 1 साल का। चौथा सवाल है, इन ए कम्युनिटी ऑफ 5,938 पीपल 470 वर डायग्नोज्ड विद कोविड-19। ठीक है, ऑल द रेस्ट आर एट रिस्क ऑफ डेवलपिंग डिजीज। आफ्टर 6 मंथ्स another 830 people found positive with COVID-19. आपको मालूम करना है the incidence of COVID-19 in this particular community after 1 year. ठीक है, हमने 5,938 लोगों को चेक किया, 470 को ऑलरेडी COVID-19 हो चुका था और बाकी सब एट रिस्क पर थे। ठीक है, तो 6 महीने के बाद 830 लोगों में COVID डेवलप हो चुका था, द रेस्ट रिमेन्ड एट रिस्क। तो अब हमने मालूम करना है कि 1 साल में या पर ईयर जो इंसिडेंस ऑफ COVID-19 था इस कम्युनिटी में वो कितना था। ठीक हो गया। अच्छा जी, अब ये जो सवाल हैं इनके आंसर्स और इनकी प्रॉपर स्टेटमेंट जो है वो मेरे पास सेव्ड है, और वो मैं आपको अगले लेक्चर में बताऊंगी। जब तक मुझे एक आध असाइनमेंट रिसीव हो जाएगा और मुझे आइडिया हो जाएगा कि लोग उसको ठीक कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, आप अपनी स्टेटमेंट मुझे व्हाट्सएप पे भी भेज सकते हैं अगर किसी ने कर लिया है। लेकिन इसके जो डिटेल्ड आंसर हैं, स्टेटमेंट हैं, वो आपको अगले लेक्चर में के एंड पे सॉल्यूशंस जो हैं वो मिल जाएंगे। ठीक है, नाउ अ टिप एंड ट्रिक फॉर यू, स्टडी डिज़ाइन या एपिडेमियोलॉजी ऐसा टॉपिक है जिसमें से एग्ज़ाम में, दोनों एग्ज़ाम्स में, 7th सेमेस्टर में भी और 8th सेमेस्टर में भी, दोनों में कोई ना कोई क्वेश्चन ज़रूर ज़रूर शामिल होता है, एक से ज़्यादा क्वेश्चन भी शामिल हो सकता है। ठीक हो गया। क्लियर। इफ़ यू हैव एनी क्वेरी, एनी क्वेश्चन, कोई चीज़ आपको नहीं समझ आया तो प्लीज़ लेट मी नो,
अगले लेक्चर्स में मैं इसको कवर करने की कोशिश करूँगी. एट द सेम टाइम प्लीज़ गिव योर फीडबैक, अपना फीडबैक दीजिए ताकि इसको मज़ीद इम्प्रूव किया जा सके. ठीक हो गया. टिल वी मीट द नेक्स्ट लेक्चर, प्लीज़ स्टे सेफ, स्टे हेल्दी, और अपना और अपने इर्द गिर्द रहने वाले तमाम लोगों का ख्याल रखें. स्टे ब्लेस्ड. अल्लाह हाफिज़.